नमस्कार, प्रणाम। हम अमरीश कुमार यादव। आज आप लोग को हम ऐसे शख्स से मिला रहे हैं, ऐसे जो आवाज़ के जादूगर है, आवाज़ के मशहूर। ये बहुत सारे चीज़ का आवाज़ बोलते हैं और 200 आवाज़ निकाल सकते हैं। तो आइए इनसे हम बात करते हैं और आवाज़ का जादूगर सुनते हैं। चलिए। नमस्कार दोस्तों, कई आवाज़ों के से मुखातिब कराएंगे। अमिताभ बच्चन, अमरीश पुरी, जॉनी लीवर, मुर्गा, मुर्गी, कबूतर, ढोलक, टिस्टिंग, आंधी तूफान, पशु पक्षी, बहुत सारे आवाज़ हैं जो सबको इंटरटेनमेंट कराते हैं। हंसने हंसाने का हमारा कार्यक्रम होता है और लगातार रेडियो से नहीं 90.4 FM सिवान से जुड़े हुए हैं और लगातार 13 वर्षों से आपकी सेवा में तत्पर हैं। तो दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए। छोटे सरकार इंटरटेनमेंट। और थोड़ा हम चाहते हैं छोटे जी की थोड़ा आवाज़ कुछ राजकुमार जी के या चाहे मतलब कुछ सुना दीजिए, अच्छा रहेगा। देखिए, सबसे बड़े फ़ैन हम भी कलाकार हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ैन हम हैं आनंद मोहन जी का। जी जी और जी उनका जो फिल्म जो फर्स्ट जब आया था जी अ, आनंद मोहन जी का, तो उसी समय से हम जो है प्रैक्टिस किए और उनकी आवाज़ को कॉपी करने लगे। जी। तो उनका आवाज़ काफ़ी मशहूर है, पुराने पुराने फिल्मों में भी अभी भी आनंद मोहन जी आते रहते हैं। हाँ तो आइए उनकी आवाज़ को हम कॉपी करते हैं। जी। है बूढ़ी, बूढ़ी हो, अरे मार मुँह था क्या कहा जी। आई देखा बूढ़ा बूढ़ा पा गइलो, एक मुठा बीड़ी ना डेलू। अरे मार मुँह था कितना बीड़ी पियम जी। अरे तनी एगो बुढ़वा के तनी टेढ़ा बीड़ी के तनी सा मजा आ जाओ। अरे मार मुँह था के बीड़ी मत पी जी। अच्छा तू बीड़ी पिया, हम बीड़ी ना पिए। मारे तनी एगो टेढ़ा बुढ़वा कहीं की। जय हो, जय हो, बहुत जय बहुत हो। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा छोटे जी, अब एक और मतलब थोड़ा सुना दीजिए छोटा सा सबको कि थोड़ा मुर्गा के आवाज़ या कुत्ता के आवाज़ थोड़ा सुना दीजिए। ना, चलते चलते लोग अब इंटरटेनमेंट करते जा रहे हैं कि छोटा सा नन्हा सा बच्चा जब उसे जोरों की भूख लगती है, जो भी इंसान इस दुनिया में आया है, तो जी। आने के बाद अच्छा, बच्चा। वो इंसान अपनी माँ को आवाज़ दिया है। हम जी। हो, आप हो, या जो भी इंसान आया जी। है, एक नन्हा सा प्यारा सा बच्चा इस दुनिया में आता है और उसे जोरों की काफ़ी भूख लगती है और अपनी मम्मी को कैसे आवाज़ देता है, ऐसे। है बूढ़ी, बबुआ काहे रोवता हो। अरे मार मुँह के सब मेरे से हैरान कइले बा। अच्छा ओकरा तकलीफ बुझाता, चल चल डॉक्टर